बंटा इस मोटी को देखता है और उसे पटाने के लिए अपने हाथ में से रिंग निकालने लगता है और जब पूरी कोशिश के बाद भी रिंग नहीं निकलती तभी ये बंटा एक बोतल में से हाथ पर पानी डालकर रिंग निकालता है, लेकिन फिर भी रिंग नहीं निकलती, जिससे तो अब ये बंटा इस लंबू के पास जाकर निरमा सर्फ में अपना हाथ डुबोकर जब रिंग निकालता है, जिससे तो रिंग निकल जाती है और अब तो ये बंटा मोटी को पटा लेता है, जिसे ये लंबू देख लेता है और जल्दी से बंटा की लुगाई चंपा को पूरी बात बताकर उसी जगह पर ले जाता है, जो सब देखकर बंटा डर जाता है। लेकिन तभी बंटा रिंग निकालने लगता है जो तो नीचे गिर जाती है और अब चंपा जो इस बंटा के साथ करती है उसे जानने से पहले अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जब रिंग नीचे गिर जाती है तभी ये बंटा एक नोट मोटी को देता है और रिंग वापस पहन लेता है, जिससे तो चमेली खुश हो जाती है और लंबू का पोपट हो जाता है।